जादुई चूल्हा और चिड़िया। किसी गांव में एक समय की बात है। एक गरीब लड़के का नाम था रामू। रामू के माता पिता बहुत ही मेहनती और बहुत ही समझदार थे, लेकिन उनके पिता का निधन हो गया था। इसके कारण घर की आर्थिक स्थिति बहुत ही कमजोर हो गई थी। रामू अपनी माँ का साथ देते हुए भी घर की जरूरतों का सामान पूरा नहीं कर पाता था। एक दिन रामू ने अपनी माँ से कहा, माँ, मैं जहाँ भी काम करता हूँ उससे सिर्फ मुझे हानि ही होती है। क्या हम कोई और तरीका नहीं ढूंढ सकते अपनी जरूरतों को पूरा करने के लिए? माँ ने उसे ध्यान से सुना और बोली, रामू, हमें संघर्ष करना चाहिए, लेकिन हमें हार नहीं माननी चाहिए। हमें कभी भी उम्मीद नहीं हारनी चाहिए। रामू ने अपनी माँ की बातों का ध्यान रखते हुए अपने आप को मजबूत रखने का निर्णय लिया। एक दिन रामू ने एक चिड़िया को अपने गांव के पास में देखा। वह चिड़िया बहुत ही खुश थी। रामू ने देखा कि चिड़िया एक जादुई चूल्हे के पास जा रही है। रामू ने चिड़िया से पूछा, ये क्या है? चिड़िया ने कहा, यह एक जादुई चूल्हा है। इसके द्वारा मैं अपनी जरूरतों के अनुसार खाना बना सकती हूँ। रामू हैरान होकर बोला, क्या यह सच है? चिड़िया ने कहा, हाँ, ये सच है, लेकिन इसका उपयोग करने का तरीका सीखना होगा। रामू ने पूछा, क्या तुम मुझे इसका उपयोग करने का तरीका सिखा सकती हो? चिड़िया ने हंसते हुए कहा, हाँ बिल्कुल, मैं तुम्हें इसका उपयोग करने का तरीका सिखा सकती हूँ, लेकिन इसके लिए तुम्हें मेरे लिए कुछ करना होगा। रामू ने जिद की और बोला, मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ। चिड़िया ने रामू को चूल्हे के पास लेकर गई। वहाँ चिड़िया ने रामू को चूल्हे के उपयोग के बारे में बताया। वह अपने अनुसार खाना बना सकता है। रामू ने ध्यान से सीखा और चिड़िया की मदद से अपना पहला भोजन बनाया। रामू को बहुत ही खुशी हुई कि उसने जादुई चूल्हे के उपयोग से अपना भोजन बनाया। अब वह और उसकी माँ को भी भूखा नहीं रहना पड़ता था। एक दिन रामू ने फिर चिड़िया से मिला। रामू ने चिड़िया को धन्यवाद दिया। उसने कहा, चिड़िया, तुमने मुझे जीवन की एक सबसे महत्वपूर्ण सीख दी है। चिड़िया ने कहा, रामू, जिंदगी में सीख और संघर्ष करना सबसे महत्वपूर्ण है। तुमने अपने आप को साबित किया है। अगर हम ईमानदारी से काम करें और निरंतर प्रयास करने का निर्णय लें, तो हमें हमेशा सफलता प्राप्त होती है। रामू ने चिड़िया की बातों को ध्यान में रखा, अपने जीवन की नई दिशा की ओर कदम बढ़ाया। उसने मेहनत और संघर्ष के माध्यम से अपनी माँ के लिए एक उज्जवल भविष्य बनाया। इसके बाद रामू ने कभी भी हार नहीं मानी और हमेशा मेहनत करते रहा। उसने अपने जीवन में खुशियों की बहार लाई और अपने सपने को हकीकत में बदला।